तारीफ करना सीखिए। खाना अच्छा या बुरा नहीं होता, खाना अच्छा या बहुत अच्छा होता है। खाना तो खा लिया और रोज खाते हो, वो बनने में क्या क्या लगता है ये भी जानते हो। खाने में नमक ज्यादा है कह के मुंह सिकोड़ते हो। गरम तेल, चूल्हे की तपन पहचानते हो। थाली रोज सजती है, नियमित समय पर रोज थाली सजती है। उस बनने से सजने तक की प्रक्रिया में बहुत मेहनत लगती है। कमर की अकड़, सब्जी वाले को पकड़, उस आंच की तपन, वो कारीगर सी लगन, वो स्वाद